إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا حمد و ثنا تعریف و توصیف اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے جس نے انسان کو بنایا اور ماں باپ کو اس کے وجود کے لیے ذریعہ اور سبب اختیار فرمایا۔ تعریفیں اس اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے جس نے انسان کو ماں باپ کی تعظیم و تکریم کرنے کا حکم دیا اور ان کے ساتھ حسن سلوک زندگی میں اور ان کے مرنے کے بعد بھی کرنے کی انسان کو ہدایت فرمائی۔ قرآن شریف میں اپنی عبادت کے بعد سب سے پہلا جو بندوں میں سے حقوق کے تعلق سے تذکرہ فرمایا وہ والدین کا فرمایا۔ بے شمار درود و سلام نازل ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے والدین کی اطاعت و فرما برداری دنیاوی معاملات میں اس حد تک کرنے کا حکم دیا کہ بندہ اپنی خواہشات کو پیچھے ڈال دے اور ماں باپ کی رضامندی حاصل کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ ماں باپ کی رضامندی میں اللہ رب العزت کی رضامندی ہے۔ بے شمار رحمتیں نازل ہوں اللہ رب العزت کی صحابہ کرام پر، تابعین اعظام، امامان دین، مجتہدین، مفسرین، علماء دین اور ان لوگوں پر جو ان لوگوں کے صحیح راستے پر چلتے ہیں۔ برادران اسلام، دینی بھائیوں، ہمارے سماج کا تانا بانا کچھ دنوں سے کچھ ایسا بگڑا ہے کہ ہم اپنی تہذیب، اپنی پرمپرا اور ان تمام باتوں کو جو ہمارے یہاں بہت ضروری خیال کی جاتی تھیں رفتہ رفتہ کر کے ہم چھوڑتے چلے جا رہے ہیں۔ ہمارے سماج میں، اس سے پہلے ہمارے دماغ میں، غیر مسلموں کے رسم و رواج، ان کی باتیں، ان کی تہذیب، ان کا تمدن، ان کی سنسکرتی، یہ ساری چیزیں ایسی رچ بس گئی ہیں کہ ہمیں اس بات کا احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہم ایک خاص قوم ہیں، ایک رب کے ماننے والے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی، قرآن کے پیروکار اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی بتائی ہوئی راہ پر چلنے والے۔ پرسوں کی بات ہے، ایک صاحب میرے پاس آئے اور انہوں نے اپنے گھر کا کچھ تذکرہ، کچھ مسائل کا تذکرہ کیا اور ضد کی کہ میں ان کے ساتھ چلوں اور گھر کے مسائل کے سلسلے میں کچھ لوگوں کو، ان کے گھر کے لوگوں کو سمجھاؤں۔ بات چیت جب کی
तो पता चला कि वालिदैन को तीन चार भाई हैं और कोई रखने के लिए तैयार नहीं है। जिस वालिद ने करोड़ों की जायदाद बनाई और बच्चों को दे दी, अब वो बीमार हैं तो किसी तरह से उनका बोझ उठाने, उनकी खिदमत करने के लिए ये लोग तैयार नहीं हैं। दिल पर चोट लगी और मैं सोच रहा था कि जुमे में क्या बात कही जाए, तो मुझको एहसास हुआ कि ये तो घर घर का मसला बना हुआ है। एक बाप 6-7 बच्चों को अपनी ज़िंदगी लगा देता है उनको पालने में, पोसने में, पढ़ाने में, लिखाने में, उनको पैरों पर खड़ा करने में, लेकिन जब वो बूढ़ा हो जाता है, चलने फिरने के लायक नहीं रहता, तो वो 6-7 बच्चे मिलकर एक बाप की खिदमत करने के लिए, एक माँ का बोझ उठाने के लिए तैयार नहीं होते। बड़े अफसोस की बात है। हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत इमाम अहमद इबन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, इमाम बुखारी ने बुखारी शरीफ में, इमाम मुस्लिम ने मुस्लिम शरीफ में और इमाम अहमद इबन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने मुसनद इमाम अहमद इबन हम्बल में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सही तरीन हदीस है, ज़िक्र फरमाई कि एक बार रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम के मजमे में बनी इसराइल के एक शख्स का तज़किरा फरमाया। फरमाया कि आदमी बड़ा कारोबारी था, लेकिन कारोबार में अक्सर नुकसान हो जाता, फ़ायदा भी होता लेकिन नुकसान भी हो जाता। उसके दिमाग में एक बात आई कि ऐसा काम क्यों ना करूं जिसमें नुकसान का अंदेशा ही ना रहे। तो उसने लौ लगाई अल्लाह से। उस ज़माने में रहबानियत का बड़ा ज़ोर था, तो उसने आबादी के बाहर एक जगह में अपना एक सोमा बनाया, इबादत खाना। और उस ज़माने में ये सोमा जो होता था थोड़ा ऊंचाई पर बनाया जाता था ताकि आम लोगों से मिलना जुलना ना हो और लोग वहाँ पर चढ़कर आकर उसकी इबादत में खलल ना डालें। रफ्ता रफ्ता ये बात पूरी आबादी में मशहूर हो गई कि फलां साहब बहुत इबादत गुजार हैं, परहेजगार हैं, अल्लाह के वली हैं, मुत्तकी हैं। नाम उनका था जुरैज। उसी आबादी में एक औरत निहायत हसीन खूबसूरत, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुस्न व खूबसूरती में जो कुछ भी किसी खातून को ज़रूरत होती है वो सारी चीज़ें उसको अता की थी। वो भी इतराती फिरती थी पूरी बस्ती में। एक दिन उसने कहा कि मैं जिसको चाहूँ उसको फितने में मुबतला कर सकती हूँ। लोगों ने कहा कि हाँ बात ठीक है, तुमको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुस्न जमाल ही ऐसा दिया है, लेकिन तुम जुरैज को नहीं बहका सकती। उसने कहा क्या बात कर रहे हो, जुरैज क्या है, फरिश्ता भी अगर आए तो उसको भी एक वक्त के लिए बहका दूंगी। हो गई शर्त। वो गई कई बार, हजरत जुरैज को रास्ते से भटकाने के लिए, गुमराह करने के लिए उसने अपने आप को कई बार पेश किया बुराई के लिए, लेकिन हर बार उन्होंने इनकार कर दिया, वो बच गए, उसको धुतकार दिया। इस बात का उसके दिल पर बड़ा असर हुआ। उन्होंने कहा बड़ी बेइज्जती की इस आदमी ने मुझे, अगर इसको जलील नहीं किया तो मेरी ज़िंदगी भी बर्बाद है। उसी इबादत खाने के सोमा के नीचे एक चरवाहा हर दिन बकरियां चराकर आता था, वहीं ठहरता था, अपनी बकरियां ठहराता था। इसने उस चरवाहे को बहकाया, वो आ गया उसमें और बहरहाल हमल करार पा गया और कुछ दिनों के बाद बच्चा भी हो गया। बच्चा लेकर वो आबादी में आई, लोगों ने कहा कि अरे
तेरी तो शादी नहीं हुई, बच्चा कहाँ से? तो कहा बच्चा कहाँ से, अरे उसी का है, वो जिसको तुम वलीउल्लाह कहते हो ये उसका है। लोग बड़े गुस्से हुए और बड़ी एक भीड़ के अंदाज में कुदालें फावड़े कसियां लेकर पहुंचे, आवाज दी। वो बेचारे मशगूल थे इबादत में, उन्होंने कोई आवाज नहीं दी, तो इन लोगों ने उनके इबादत खाने को तोड़ना फोड़ना शुरू किया। जब उनकी धमकी आवाज आई तो उन्होंने ऊपर से झांका तो देखा कि ये लोग क्या कर रहे हैं। कहा कि क्या कर रहे हैं? कहा कि तुम फराडी, झूठे, मक्कार, बद किरदार, बदतमीज, और हम लोगों को बहका रहे इतने जमाने से, हमारे सामने बड़े मुत्तकी परहेजगार बनते हो और ये हरकतें तुम्हारी। कहा क्या हरकतें हैं, मैंने क्या किया है? कहा कि ये बच्चा किसका है? कहा मुझे नहीं मालूम किसका है, कहा इस औरत से पूछो, कह ली ये नहीं का है। अब तो लोगों ने उन्होंने कहा नहीं नहीं बिल्कुल गलत है। लोगों ने उनको बेइज्जत किया, यहाँ तक के बात बाद मुफस्सिरीन ने शारहीन ने यहाँ तक भी लिखी है कि बादशाह तक बात गई, उनको पुलिस आई गिरफ्तार करके। जब ये यहाँ से चल गए किसी जगह पर तो वो भी अपने मकानों से झांकने लगी तो इनकी नज़र पड़ी तो ये हंसे। बादशाह तक जाकर लोगों ने यह भी लगा दिया कि देखो इस आदमी ने ऐसा ऐसा किया है। और फिर जब ये उनके बाजार से आ रहा था, लाइट से गुजर रहा था, तो इसने उनको देखकर मुस्कुरा रहा था, इससे लगता है कि इसका पुराना ताल्लुक है इन लोगों से। बादशाह के सामने जब पेश किया गया तो उसने सबसे पहले यह पूछा कि ये बतलाओ वो जो तुम वहां से गुजर रहे थे तो तुम हंसे क्यों, उसका सबब क्या था? तो उसने कहा रहने दीजिए, ये एक मामला है मेरे दरमियान मेरे अल्लाह के दरमियान। कहा कैसा मामला, अरे हमें बताओ। तो उन्होंने कहा बात कुछ और नहीं है, असाबतनी दावत उम्मी, ये सब कुछ मेरी माँ की बद्दुआ का असर है। कैसी माँ की बद्दुआ? वह ये था कि उनकी वालदा बस्ती में रहती थी, ये बस्ती से बाहर, तो वो एक बार आई मिलने के लिए। माँ को अपने बेटे से कितना ही बड़ा हो जाए वो बेटा ही रहता है और मोहब्बत भी रहती है, ममता की मारी। माँ आई, आवाज़ दी, या जुरैज या जुरैज। हदीस में बुखारी शरीफ की रिवायत में है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये वाकया बयान फरमाया तो आपने अपने भोयों पर यहाँ हाथ रख के और इस तरह से सर उठाकर हिकायत करके बतलाया कि उनकी माँ ने यहाँ हाथ रखा और फिर उसके बाद सर ऊपर उठाया और आवाज़ दी या जुरैज या जुरैज। वो बेचारे नमाज पढ़ रहे थे, अब नमाज पढ़ रहे हैं क्या करें, कहने लगे या रब्बी सलाती व उम्मी, एक तरफ माँ है आवाज़ दे रही है, एक तरफ मैं तेरी इबादत में मशगूल हूँ, क्या करूँ? तो इबादत में लगे रहे, माँ को जवाब नहीं दिया। माँ आवाज़ देकर बेचारी परेशान चली आई। दूसरे दिन फिर गई, फिर ऐसे ही हुआ, तीसरे दिन फिर आई, फिर हुआ। तो माँ की ज़ुबान से निकला है अल्लाह ये जुरैज मेरा बेटा है, मैं इससे मोहब्बत करती हूँ, लेकिन तीन दिन से मैं आती हूँ आवाज़ देती हूँ ये मुझसे बात नहीं करता है, अल्लाह इसको मौत ना देना उस वक्त तक जब तक ये फाहिशा औरतों का मुँह ना देखे। बात आई गई होगी, इनको भी इसका कोई एहसास नहीं रहा। उसके बाद ये वाकया सारा, अल्लाह रब्बुल इज्जत जब किसी को इज्जत देना चाहता है तो उसके भी असबाब पैदा हो जाते हैं, और जिल्लत देना चाहता है तब भी असबाब पैदा हो जाते हैं। बादशाह ने कहा तुम ये कह रहे हो लेकिन तुम्हारे ऊपर तो ये इल्जाम है कि ये बच्चा तुम्हारा है। तो उन्होंने कहा कि अच्छा उस औरत को बुलाया जाए। औरत बुलाई गई, ये बच्चा है। औरत से पूछा गया कि किसका बच्चा है, कहा इन्हीं का है। तो उन्होंने कहा मुझे इजाज़त दीजिए दो रकत पढ़ने की। लोगों ने कहा ठीक है, दो रकत नमाज पढ़ी। और नमाज पढ़ने के बाद बुखारी शरीफ के अल्फाज हैं
कि आपने उस बच्चे के उंगली गड़ाई और कहा या बाबूस मन अबूक, ऐ बच्चे तेरा बाप कौन है? तो वो बच्चा माँ की गोद में था, शीरखार बच्चा था चंद दिनों का, उसने बड़े फसी अल्फाज के साथ कहा कि मेरा बाप वो चरवाहा है। इतना सुनने के बाद सूरत हाल ये हुई कि बादशाह ने भी माफ़ी मांगी, पुलिस वालों ने भी, और ये जो लोग इनको बेइज्जत कर रहे थे, मार रहे थे, गालियां दे रहे थे, ये सब कोई हाथ चूम रहा है, कोई सर चूम रहा है, कोई उनके पैर चूम रहा है और उनसे माफ़ी मांग रहा है। और उनका इबादत खाना तोड़ दिया था, कहने लगे हम आपका इबादत खाना सोने चांदी से बनवा देते हैं। उन्होंने कहा मुझे सोने चांदी की ज़रूरत नहीं है, मेरा जैसा बना हुआ था मिट्टी का वैसा ही मिट्टी का बनवा दो। ये है हदीस बुखारी मुस्लिम और मुसनद इमाम अहमद इबन हम्बल की। इस वाक़े में हमारे लिए बड़ी इबरतें हैं, बड़ी नसीहतें। जो सूरत हाल हमारी हमारे समाज की चल रही है उसमें हमें बड़ा गौर करने की ज़रूरत है, अपने आप को अपने आमाल को देखने की ज़रूरत है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वाक़े में जो कुछ भी बयान फरमाया है उससे हमें जो बातें मिलती हैं तो मुख्तसर अंदाज में उसको ये देखें। सबसे पहली बात तो ये मिलती है कि इल्म बड़ी चीज़ है। शरीन हदीस ने लिखा है कि जुरैज आबिद थे, जाहिद थे, परहेजगार थे, इबादत गुजार थे, तहज्जुद गुजार थे, लेकिन आलिम नहीं थे। अगर आलिम होते तो ये मसला उनको मालूम होता कि अगर नफली नमाज हम पढ़ रहे हैं और वालिदा हमारी आवाज़ दे रही हैं और हमें ये एहसास है कि अगर हम आवाज़ नहीं देंगे उनकी आवाज़ पर तो वो नाराज़ हो सकती हैं, तो नफली नमाज को तोड़कर वालिदा को वालिद को जवाब देना चाहिए। और अगर ये एहसास है कि हम नमाज पढ़ के उनको जवाब दे देंगे तब तक वो नाराज नहीं होंगी तो नमाज को मुख्तसर करके सलाम फेर के फिर उनके पास जाएं और उनकी बात सुने। लाइल्मी आदमी को ऐसी मुसीबत और परेशानी में फंसा देती है जिसका वो अंदाज़ा भी नहीं लगा पाता है। एक और बात, आदमी को हमेशा अपने वालिदैन के शुऊर उनके एहसास का ख्याल रखना चाहिए। ऐसा ना हो कि अपनी मस्ती में, मालदारी में, शोहरत में, समाज में, इज्जत में मगन होकर अपने वालिदैन का ख्याल रखना भूल जाए, उनके साथ कैसे बर्ताव करना चाहिए वो भूल जाए, उनका कितना ख्याल रखना चाहिए ये भूल जाए, दिन भर काम में रहे, वालिदैन टिकटिकी लगाए हुए हैं, बेटा आएगा आएगा, हमसे पूछेगा खैर खैरियत, हम भी पूछेंगे, तबीयत बहाल हो जाएगी, लेकिन बेटा रात गए आता है और सीधा अपने कमरे में घुस जाता है और सुबह जल्दी निकल जाता है और वालिदैन से घर में रहते हुए हफ्तों हो जाते हैं मुलाकात नहीं होती, कभी खैर खैरियत नहीं पूछते और कभी उनसे ये नहीं पूछते कि आपको कोई तकलीफ़ है, किसी चीज़ की ज़रूरत है। हमारे यहाँ समाज में ऐसा बहुत हो रहा है। यहाँ देखिए जुरैज से कोई जुर्म नहीं हुआ था, सिर्फ इतनी सी बात थी कि वालिदा आई है, आवाज़ दे रही हैं, नमाज में थे, ठीक है अब नमाज ख़त्म करने के बाद तो वालिदा से जाके मिलना चाहिए था, लेकिन इबादत गुजारी में इतने मशगूल हैं कि वालिदा की तरफ तवज्जो नहीं थी। कोई बुरी बात में नहीं थे, कारोबार में मशगूल नहीं थे, बीवी बच्चों में मशगूल नहीं थे, सैर सपाटे में मशगूल नहीं थे, कोई और चीज़ नहीं थी, अल्लाह की इबादत में थे। इबादत इलाही में होने के बावजूद वालिदैन के खबरगिरी ना करना, उनकी आवाज़ पर लब्बैक ना कहना और उनके मिजाज ना पूछना, उनके दिली कैफियतों का अंदाज़ा ना लगाना, ये इतना बड़ा जुर्म हुआ कि जब वालिदा ने जो उनके लिए
बद्दुआ के अल्फाज कहे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फौरन कबूल कर लिया, हालांकि वो अल्लाह की इबादत ही कर रहे थे। तीसरी बात इससे हमें ये मिलती है कि वालिदैन की दुआ, जैसा कि रसूल अकरम और बहुत सारी हदीसों में फरमाया है, वालिदैन की बद्दुआ से डरो, बचो। जो कबीरा गुनाह बतलाए हैं रसूल अकरम ने, 7 बड़े कबीरा गुनाह हैं, उनमें एक गुनाह है उकूकुल वालिदैन, वालिदैन की नाफरमानी। कबीरा गुनाह है वालिदैन की नाफरमानी, और हम वालिदैन की नाफरमानी करते हुए कोई परवाह नहीं करते। क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, बूढ़े हो गए, समझ में आता नहीं है, इतना बतला रहे हैं लेकिन वही बातें अपनी करते रहते हैं दिन भर। क्या करें यार, परेशान है जिंदगी, क्या करें, घर छोड़ के चले जाएं। और कितने लोग घर इसीलिए बदल लेते हैं, दूसरी जगह रहने लगते हैं कि उनकी बीवी उनको तिकाती है, तुम्हारे अब्बा ने, तुम्हारी अम्मा ने जिंदगी अजीरन कर रखी है, दिन भर तिकाते रहते हैं, मैं ऐसे घर में नहीं रह सकती। तो हाँ हाँ ठीक है, तुझे नाराज नहीं कर सकता हूँ, वालिदैन को नाराज कर सकता हूँ। उनके लिए अलग मकान ले दिया, अब वो बेचारे बेयारो मददगार हैं, उनका कोई पानी देने वाला नहीं, उनकी कोई खैरियत पूछने वाला नहीं, बीमार हैं तो कोई दवा ला कर देने वाला नहीं। तो वालिदैन के शऊर का ख्याल रखें, और इस बात को न भूलें कि वालिदैन की जैसे दुआएं बहुत जल्दी असर करती हैं, ऐसी उनकी बददुआएं भी अर्श आजम से जाकर टकराती हैं, रास्ते में कोई चीज उनको रोकने वाली नहीं होती। एक और बात, वालिदैन को भी इस बात का ख्याल रखना चाहिए, कुछ भी करें, मारें पीटें कुछ करें, लेकिन बच्चों के लिए कभी बददुआ ना दें। बददुआ बहुत सारे हमारे भाई उसको ऐसी ऐसी बददुआएं देते हैं, तू मर जाए, तेरा एक्सीडेंट हो जाए, तेरा हार्ट टूटे, तेरा हार्ट फेल हो जाए। और सबसे पहले अगर कोई हादसा हो जाए तो तकलीफ किसको होती है, इन्हीं को होती है, इन्हीं को होती है। और फिर उस वक्त हम अफसोस करते हैं कि यह आकाश ऐसा ना हुआ होता। तो हमें और आपको चाहिए कि अपने आमाल पर नजर करें, सोचें, गौर करें, क्या कर रहे हैं, क्या करना चाहिए। एक बात अच्छी तरह से समझ लें, जिस तरह से अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी बद्दुआ को सुन सकता है, हमारे ऊपर जुल्म करने वाला, हमारा ख्याल न करने वाला, हमारा बच्चा हो, पड़ोसी हो, रिश्तेदार हो, नातेदार हो, जिस तरह से अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी बद्दुआ से उसको सजा दे सकता है, वही रब अगर हम उसके लिए दुआ करें इस्लाह की, दुरुस्तगी की, उसके मिजाज के अच्छे होने की, नेक और दीनदार बन जाने की, ये दुआ भी तो सुन सकता है वो। तो हम ये दुआ करने के बजाय कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इसको दे, इसको नेक बना दे, हमारी तरफ ये तवज्जो करे, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी मोहब्बत इसके दिल में डाल दे, ये दुआ करने के बजाय ये दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ये अपनी बीवी की वजह से, अपने कारोबार की वजह से हमारा ख्याल नहीं रखता, अल्लाह रब्बुल इज्जत इसका कारोबार तबाह कर दे। और कारोबार तबाह हो गया तो सबसे पहले परेशानी किसको होगी, आपको, दुख किसको होगा, आपको, कुड़हन किसको होगी, आपको। इसलिए दो चीजें हैं आपके सामने, एक दुआ है और एक बददुआ है। आप दुआ भी कर सकते हैं, आप बददुआ भी कर सकते हैं, लेकिन बद्दुआ ना करके दुआ अगर करें तो वो रब जो बद्दुआ सुनता है और उसका नतीजा दिखाता है, वो दुआ भी सुनता है और उसके नतीजे में आदमी की इस्लाह भी कर सकता है। तो हम हमेशा इस बात की कोशिश करें कि हम किसी के बारे में बद्दुआ नहीं करते। 24 घंटे में कौन सी सात होती है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी दुआ को टालता नहीं है, कबूल फरमा लेता है, कबूलियत की घड़ी होती है। हम जानते नहीं जानते, जब नहीं जानते तो हम बगैर ये देखे हुए किस वक्त क्या हम कह रहे हैं जुबान से, इस बात को बेख्याली में कर देते हैं आप। अगर वो कबूलियत की घड़ी है और आपने बुरी बात जुबान से निकाली अपने बच्चे के बारे में, अपने रिश्तेदार के बारे में, और वो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कबूल कर ली, तो फिर उसके बाद उसका इलाज कोई और नहीं होता, फिर वो तबाही यकीनी हो जाती है।
तो इसलिए दुआ और बददुआ में किस चीज को आपको इख्तियार करना है, तो हमेशा अल्लाह रब्बुल इज्जत से अपने लिए और अपने बच्चों के लिए भलाई ही मांगना चाहिए, और उससे हमेशा इस बात की तमन्ना करनी चाहिए, दुआ करनी चाहिए कि परवरदिगार इसकी इसलाह कर दे, इसको दुरुस्त कर दे और इसके दिल को दुरुस्त कर दे, इसके दिल में हमारी मोहब्बत डाल दे, इसको ख्याल हो जाए कि हमारा ख्याल रखे जैसे हमने इसका ख्याल रखा। कुरान शरीफ की जो आयत करीमा मैंने आपके सामने रखी थी उसमें देखिए आप अल्लाह रब्बुल इज्जत कैसे वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अल्लाह रब्बुल इज्जत दुआ सिखा रहा है हमको, ये कुरान शरीफ की आयत है, दुआ सिखा रहा है, दुआ किया करो इस तरह से, ऐ अल्लाह मेरे वालिदैन के साथ ऐसी मेहरबानी कर जैसे उन्होंने प्यार से मोहब्बत से ममता से उन्होंने बचपन में मुझे पाला है पोसा है। कमा रब्बयानी सगीरा, जब मैं छोटा सा था चल नहीं सकता था, इन्होंने उंगली पकड़कर चलना सिखाया, बोल नहीं सकता था, एक एक लफ्ज़ करके इन्होंने मुझे बोलना सिखाया, अच्छा बुरा नहीं जानता था, इन्होंने मुझे बतलाया अच्छा क्या है बुरा क्या है, जैसे इनके जज्बात थे मेरे ताल्लुक़ से मेहरबानी के और ममता के, ऐ अल्लाह मेरे वालिदैन के साथ वही प्यार मोहब्बत करम नवाजिश इनायत फरमा दे। बच्चे को सिखाया जा रहा है ये दुआ मांगा करो, वरब कर रब रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, सिखाया जा रहा है वक्फिज लहुमा जनाह अफ़ज़ुल मिनर रहमा, बदन में ताकत आ गई है तो मोंढे उचकाने की ज़रूरत यहाँ नहीं है, कहीं और आप करो अलग बात है, लेकिन यहाँ वालिदैन के सामने नहीं, यहाँ नहीं, इन्होंने तो तुम्हारी कमज़ोरी नाताकती का वो दौर देखा है कि अगर ये तुम्हें ना उठाते ना संभालते तो तुम अपनी गलाजत में पेशाब करने के बाद और पाखाना करने के बाद उसी में लथपथ होते रहते, तुम्हें इतनी ताकत नहीं थी कि उससे निकल पाते, इन्होंने तो तुम्हारी नाताकती का वो दौर देखा है, इनके सामने मुंडे फुला रहे हो। वक्फिज लहुमा जनाहज़ुल मिनर रहमा, निहायत आजिज़ी के साथ अपने बाजुओं को इनके सामने नरम कर दो, झुका दो और इनके सामने बुलंद आवाज से बात मत करो। यह हमारा रब हमें सिखा रहा है। जुरैज की वालिदा 3 दिन बार बार आकर आवाज देने के बाद ममता की मारी बस्ती से चल के आती हैं, यहां पर आवाज देती हैं, जब नहीं मिलता है जवाब तो ये अल्फाज कहती, अगर वो चाहती तो ये भी दुआ कर सकती थी कि अल्लाह इसको फितने में मुब्तला कर दे, इसको जलील व ख्वार कर दे, ऐ अल्लाह इसको ख़त्म कर दे, और वालदा की दुआ जैसे वो पूरी हुई ये भी सब पूरी हो जाती, कोई रोकने वाला नहीं था उसको, बद्दुआ थी, बद्दुआ थी, और अल्लाह रब्बुल इज्जत माँ का दिल दुखा हुआ है, दुखी दिल से वो जो भी बात कह रही है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत तक डायरेक्ट जा रही है, लेकिन माँ की ममता देखो, ये कहा ऐ अल्लाह अल्लाहुम्मा ला तुमितु हत्ता तुरीही वुजूहल मुमिसात, फाहिशा औरतों का मुंह जब तक ये ना देखे तब तक इसको मौत मत देना, चाहती तो ये दुआ करती कि अल्लाह इसको जनाकारी मुब्तला कर देना, तो जनाकारी मुब्तला हो जाती, लेकिन वो दुआ नहीं की, माँ थी, लेकिन जो की वो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसका सामान इस तरह से दिखाया। एक और बात इसमें अगर हम देखें, अल्लाह रब्बुल इज्जत वो लोग जो उससे मुताल्लिक रहते हैं, जो कुछ भी हुआ था जुरैज की तबाही में बर्बादी में जिल्लत में ख्वारी में कोई कमी तो रह नहीं गई थी, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको बचाया, उनको इज्जत दी, और वो इज्जत दी जो इससे पहले नहीं थी, इससे पहले भी लोग उनका एहतराम करते थे इज्जत करते थे और उनका बड़ा नाम लेते थे, आबिद जाहिद इबादत गुजार परहेजगार सब कहते थे, लेकिन इस वक्त जो एक करामत उनके हाथ से
ظاہر کرائی اللہ رب العزت نے کہ وہ بچہ جو ماں کی گود میں ہے وہ ان کے دامن کو صاف کہہ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ان پر جو الزام لگایا جا رہا ہے وہ غلط ہے، میرا باپ وہ چرواہا ہے۔ یہ درجہ و مرتبہ کیسے ملا؟ اللہ رب العزت کے کرم سے، فضل سے۔ کس لیے؟ کہ وہ اللہ رب العزت سے متعلق تھے، تو جو اللہ رب العزت کے ہو کر رہتے ہیں اللہ رب العزت ان کو ذلیل نہیں کرتا۔ ہمیشہ زندگی کے ہر مرحلے میں، ہر منزل میں اللہ رب العزت سے جڑ کر رہو، اس کو یاد کرو، تو اللہ رب العزت، بڑی سے بڑی مصیبت بھی آ جائے تو اللہ رب العزت آپ کو اس سے نکال کر عزت سے سرفراز آپ کو کر دے گا۔ یہاں دیکھو، سب کچھ ہو گیا، ان کی ذلت و خواری کے سارے سامان ہو گئے، لوگوں نے مارا پیٹا، گالیاں دیں، بادشاہ کے سامنے ان کی پیشی ہوئی، پولیس نے جو کچھ بھی ان کے ساتھ کرنا تھا وہ سب کچھ کیا، لیکن ایک کرامت کے ذریعے ایسا ہو گیا کہ وہ لوگ جو ابھی تک گالی دے رہے تھے انہی لوگوں نے ان کے ہاتھ پیر چومے اور ان کے مٹی کے سوما کو سونے چاندی کا بنانے کے لیے اپیل کی کہ ہم آپ کے سونے چاندی کا بنا دیتے ہیں۔ کس لیے؟ اس لیے کہ وہ انہوں نے اپنی زندگی کو اللہ کے لیے وقف کر دیا تھا۔ ایک بات اور کہہ کے بات ختم کرتا ہوں، اس میں سب سے بڑا ہمارے لیے پیغام یہ بھی ہے کہ ہم کوئی بھی بات، عوام کا ہمیشہ ایسا ہی رہتا ہے، کوئی بھی بات پھیلی سماج میں تو اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں بغیر تحقیق کیے ہوئے۔ حضرت جریج مانے ہوئے ولی تھے، اللہ کے عبادت گزار، پرہیزگار تھے، اور وہ عورت معلوم تھا کہ یہ فاحشہ عورت ہے، اس فاحشہ عورت کے کہنے سے اتنا بڑا الزام ایسے ولی کے اوپر مان کر اور ان کے خلاف اتنی ساری کاروائیاں انہوں نے کر دی، مارا بھی، پیٹا بھی، گالیاں بھی دیں، الزام تراشیاں بھی کی، بہتان بازیاں بھی کی، ذلت و خواری میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، یہاں تک کہ ان کے عبادت خانے کو گرانے کے لیے کدال اور ساری چیزیں لے کر پہنچ گئے۔ عوام کا یہ رخ ہمیشہ بڑا خطرناک ہوتا ہے، اور تبدیلی کتنی جلدی ہوتی ہے، اتنی جلدی تبدیلی بھی ہو جاتی ہے کہ پھر جب کرامت کا ظہور ہوا اس کو دیکھنے کے بعد سونے چاندی کا بنانے کے لیے تیار ہو گئے۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آج کا یہ خطبہ، اس کا پیغام کیا ہے؟ اپنی زندگی کو ہم تھوڑا سا دیکھیں اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا اہتمام کریں، اور آج سے غور کر کے کہ کیا کیا کوتاہیاں ہو رہے ہیں، معافی مانگ لے والدین سے۔ جو کچھ آج ہم کر رہے ہیں نا، وہی ہمارے ساتھ ہماری اولاد کرے گی۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو ہر طرح کی ذلت و خواری سے محفوظ رکھے، عزت سے رکھے، اللہ رب العزت اپنے حفظ و امان میں رکھے، اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر طرح کی آنے والی مصیبتوں سے اللہ رب العزت ہمیں، ہمارے سماج کو، مسلمانوں کو محفوظ رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔